हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। सभी कैसे हैं? आई होप सबके अच्छे हैं और मैं भी एकदम से ठीक हूँ। तो आज हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे और एक चैलेंजिंग वीडियो, और वो भी रिक्वेस्टेड वीडियो है। तो आप लोग जो रिक्वेस्ट कर रहे हैं, मैं एक एक करके सबका जो रिक्वेस्ट है पूरा करने की कोशिश कर रही हूँ। फिर भी अगर किसी फ्रेंड्स का रिक्वेस्ट मैं मतलब थोड़े दिन बाद कर रही हूँ तो वो फ्रेंड्स कमेंट कर रहे हैं कि मेरा रिक्वेस्ट आप क्यों नहीं कर रहे हो। सो ऐसा कुछ नहीं है, मैं एक एक करके कर रही हूँ। तो आप लोगों का सबका जो रिक्वेस्ट है मैं पूरा करूँगी। सो प्लीज़ कोई भी मतलब ऐसा मत सोचिए कि आपका रिक्वेस्ट जो है मैं पूरा नहीं कर रही हूँ, करूँगी बट टाइम लगेगा। एक एक करके कर रही हूँ क्योंकि बहुत सारा रिक्वेस्ट आ रखा है। तो उनमें से ही आज एक रिक्वेस्टेड वीडियो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल पे अगर न्यू है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पास का जो बेल आइकन है उसको भी दबा दीजिएगा, साथ में लाइक कमेंट शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और आज हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे एक स्विचिंग चैलेंज का वीडियो, क्योंकि काफ़ी दिन हो गया मैं स्विचिंग चैलेंज का कोई वीडियो नहीं डाल रही थी। तो सोचा कि आज एक बीच में मतलब सबका जो रिक्वेस्ट है वो पूरा कर रही हूँ, तो बीच बीच में स्विचिंग चैलेंज, गैकटेक चैलेंज ये सब कर रही हूँ। तो आज सोचा कि स्विचिंग चैलेंज का वीडियो डाल देते हैं। फिर और भी बहुत सारे रिक्वेस्ट आ रखा है, तो मैं एक एक करके सबका जो रिक्वेस्ट है पूरा करूँगी। सो प्लीज़ तो चलिए आज का स्विचिंग चैलेंज जो है, आज मैं किससे स्विचिंग करूँगी। तो इसका स्विचिंग चैलेंज इससे पहले मैं एक बार कर चुकी थी, और फिर भी रिक्वेस्ट आए थे इनसे कर मतलब जिससे मैं किया था स्विचिंग चैलेंज उससे करने के लिए। सो फ्रेंड्स, आज का स्विचिंग चैलेंज भी होगा मेरा। ये देखिए मेरा हेयर तो हेयर से करूँगी। इससे पहले मैंने एक बार किया था हेयर से स्विचिंग चैलेंज। तो उनमें से मतलब बहुत सारे फ्रेंड्स ने मतलब कमेंट किए थे कि सेकंड पार्ट बनाने के लिए हेयर से। तो आज फिर से हम ट्राई कर रहे हैं हेयर से। तो ये देखिए मैंने हेयर जो है इसको छोटा छोटा एकदम से मतलब ऐसे ऐसे करने की कोशिश करूँ क्योंकि मेरे नोज पे मैं इसको डाल सकूँ। एक हो गया हेयर से बहुत आसानी से होता है। हो रहा है। टू हो गया देखिए। थ्री हो गया। तो आज का ये थ्री तक ही हम इसको रखते हैं स्विचिंग, क्योंकि मुझे जो रिक्वेस्ट आया था उनमें से मतलब किसी ने नहीं बोला था कि कितना करना है मुझे स्विचिंग। तो मैंने आज थ्री तक ही इसको रखा। और आप लोगों को मतलब आप लोग जब रिक्वेस्ट कर रहे हो तो आप लोग ये भी कमेंट कर दीजिएगा कि हमें कितना स्विचिंग करना है। तो अगर हमारे बस में है तो हम करने की कोशिश करेंगे।
तो चलिए आज का ये 3 तक ही हम रखते हैं इसको। तो आज का ये वीडियो अगर आप लोगों को थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो क्या करना होगा, लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और पास का बेल आइकन भी दबा दीजिएगा। तो चलिए आज यहीं पे ख़त्म करते हैं और कल हम फिर से आएंगे आप लोगों के लिए कोई न्यू एक वीडियो लेके। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।